एक छोटी सी चिड़िया थी जिसका नाम चुनमुन था। वह एक घने जंगल में रहती थी और रोज सुबह मीठे गाने गाती थी। एक दिन चुनमुन उड़ते उड़ते जंगल के बाहर निकल गई और उसने एक रंगीन खेत देखा। खेत में रंग बिरंगे फूल खिले थे और तितलियां उड़ रही थी। चुनमुन को वह जगह बहुत अच्छी लगी और वह हर रोज वहां जाने लगी। एक शाम जब सूरज डूब रहा था, चुनमुन अपने घोंसले में लौट आई और अपनी मां को खेत के बारे में बताया। उसकी मां ने कहा, चुनमुन, दुनिया बहुत सुंदर है और हमें हर जगह की सुंदरता का आनंद लेना चाहिए। चुनमुन खुश हो गई और अगली सुबह फिर से खेत की ओर उड़ गई।